Hello, my YouTube family. Hey guys, I'm Shubham Singh, and you are watching Style of Sailor. Okay, so let's come to the point. So today video is all about my ship joining process. How do I join my ship, and how much time it will take to go on board in this pandemic situation. So without wasting your time, let's get started. And yes, one more thing I need to tell you that इस दिन का गाइस मैंने बहुत ही बेसब्री से इंतजार किया है, एंड फाइनली दैट वेट इज ओवर नाउ, और वो दिन आ चुका है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड आवर वीडियो। Follow me through my two-step. बहुत ही अच्छा लग रहा है गड्डी। फ्लाइट पे जाने से पहले मैं सबसे पहले कॉफ़ी पीता हूँ, क्योंकि मेरा 24 आवर्स का ट्रैवल है एंड मैं फ़्लाइट पे कॉफ़ी पी नहीं सकता, तो आई डोंट लाइक टू ड्रिंक कॉफ़ी ऑन बोर्ड। ओके गाइस, सो फाइनली मैं आ चुका हूँ एयरपोर्ट के अंदर, और एंट्रेंस में ज़्यादा कुछ नहीं, बस आपका टिकट देखेंगे और आपका पासपोर्ट फॉर आइडेंटिफिकेशन, दैट्स इट। अब मैं एंटर कर चुका हूँ, अभी मुझे बोर्डिंग पासेस लेने हैं एंड देन आई हैव टू गो फॉर इमिग्रेशन। एंड यस, कभी भी आप इंटरनेशनल फ़्लाइट पकड़ रहे हो तो प्लीज़ 4 घंटे या 3 घंटे पहले आइए, क्योंकि इमिग्रेशन में काफ़ी टाइम लगता है। ओके, आ गया फाइनली दोहा में। गुड मॉर्निंग टू यू गाइस। अब यहाँ पे मुझे 2 घंटे का स्टे करना है, 2 से 2.5 घंटे का, फिर अगेन दोहा टू मायामी फ़्लाइट है। तब तक के चलते हैं मरीनर लाउंज में, करते हैं चल के ब्रेकफास्ट। चलिए, बहुत ही अच्छा लग रहा है गल्फ सिटी में आके। वैसे मैं आ चुका हूँ पहले भी, बट इतने दिनों के बाद आने का मज़ा ही कुछ दूसरा है। चलिए आपको दिखाते हैं थोड़ा सा दोहा एयरपोर्ट। देखिए, फिर भूख मुझे बहुत तेज़ लगी है, जाके रिफ़्रेश होता हूँ मैं सबसे पहले, फिर कुछ खाता हूँ। और ये रही मेरी फ़्लाइट जिससे मैं जस्ट अभी आया हूँ, QR 579। 1 more to go, लेकिन उससे पहले 2.5 घंटे का ब्रेक है। चलते हैं फिर आगे की तरफ, देखते हैं क्या है। ये देखिए, मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। डायनासोर अभी भी जिंदा है, आपको देखना है तो दोहा आ जाइए। Let me show you some glimpse of Hamad International. Oh.
Amazing! You said never let me go. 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 You said गाइस यूएसए के रूल्स बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो गए हैं। मुझे इमिग्रेशन में कम से कम 4.5 घंटे लग गए। तो उसके बाद मैंने इमिग्रेशन क्लियर कर लिया एंड देन मैं बैगेज लेने गया अपना। तो आई कुडंट फाइंड माय बैग ओवर देयर, सो आई लॉस्ट माय बैग। यस, दिस इज़ द बैड न्यूज़ फॉर मी। वैसे मैंने कंप्लेन तो लिखवा दी है, लेट्स सी अब कब तक मेरा बैग मिलता है मुझे। बट सीरियसली ऐसा मेरे साथ पहली बार हुआ है इतने दिनों में। अभी तक मैंने कितनी बार फ़्लाइट की हैं बट अभी तक ऐसा कभी मेरे साथ नहीं हुआ। दिस इज़ द फर्स्ट टाइम आई लॉस्ट माई बैग। बट इट्स ओके, उन्होंने बोला है कि आपका बैग सर वहीं पे रह गया दिल्ली में, क्योंकि आपकी फ़्लाइट के साथ नहीं आ पाया। तो आपको जल्दी ही मिल जाएगा, सो डोंट वरी अबाउट दैट, और आपके होटल में मिल जाएगा। चलो फिर चलता हूँ मैं अपने होटल की तरफ। देखते हैं, मेरा एजेंट वेट कर रहा होगा, कह रहा होगा पता नहीं कहाँ रह गया बंदा। वेलकम टू मायामी। बड़ा सडन बॉस।
Get on my head. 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 ओके तो देख लिया आप लोगों ने वीडियो। सो गाइस फाइनली सेलर शुभम की यात्रा 11 के होटल में आके समाप्त हो चुकी है। यस, आगे का अपडेट ये है कि मुझे इस होटल में 20 डेज़ के लिए क्वारंटाइन रहना है। यस, आप लोग सोच रहे होंगे 20 डेज़ के लिए क्यों, क्योंकि वैसे तो नॉर्मली 40 डेज़ का होता है क्वारंटाइन, बट क्या सीन हो गया है कि मेरी जो शिप है वो आनी थी 12 अगस्त को, बट अनफॉर्चुनेटली उसका आइटिनरी चेंज हो गया। सो वो अभी आ रही है 19 अगस्त को। सो मेरे को चेकआउट करना है 18 अगस्त को, मीन्स 20 डेज़ के बाद। चलिए फिर मैं शिप आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा। टिल देन बाय बाय, टेक केयर, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। एंड यस, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप लोग नए हैं हमारी वीडियो में, ऑफकोर्स नहीं होंगे, so guys please like my video or do comment and show some love, do subscribe please, or till then bye bye, take care, good night, see you.